मिथ ये है कि छींकते समय यानी स्नीज करते समय आपके हार्ट बीट का एक बीट स्किप हो जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्योंकि ट्रुथ ये है कि जब भी आप स्नीज करते हैं तो फिर आपका जो रिदम होता है ना हार्ट बीटिंग का, वो थोड़ा सा चेंज होता है, लेकिन हार्ट बीट स्किप नहीं होता भाई। अगर हार्ट बीट स्किप हो गया या फिर एक बीट मिस हो गया तो फिर आपका हार्ट तो वर्क ही नहीं कर पाएगा, वो रुक जाएगा उसी समय। पिकापी पिकाचू पिका पिका पिकाचू।